अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज माशाल्लाह आए हैं फार्म पे, बर्ड्स को दाना पानी डाला है। बर्ड्स यहाँ पे खोले हुए हैं और दोस्तों काफ़ी दिनों से तबीयत भी ख़राब है, कुछ बाइक से भी एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत बेहतर है, ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर माशाल्लाह चीनी मादी हमारी, ये माशाल्लाह ये परिंदा भी ठीक हो गया, अभी थोड़ा कमज़ोर रह गया, बाकी ठीक हो गया माशाल्लाह। और यहाँ पर माशाल्लाह हमारा न्यू वाला बर्ड दाना खा रहा है। ये माशाल्लाह चुटकी पे लगे हैं, मस्ती चेक करें जी परिंदे की। ये देखें जी, ये देखें जी माशाल्लाह। और यहाँ पर आतिफ साहब घूम रहे हैं माशाल्लाह। दोस्तों हमारा पुराना लाल परिंदा जिसके पर वगैरह निकाले थे, तो माशाल्लाह अभी ये अपना पर वगैरह निकाल रहा है और मट्टी में जो है ना खेल रहा है। बाकी परिंदे वहाँ पर बंद है दोस्तों। अभी तकरीबन अफ्तारी के टाइम भी होने वाला ही है, तो परिंदे आज खोले नहीं हैं। वीडियोस वगैरह बनाई हैं कुछ परिंदों की सेल आउट के लिए जो है। ये परिंदा है एक माशाल्लाह सेल के लिए हाई क्वालिटी का अच्छा परिंदा है। ये परिंदा है सेल के लिए, ये भी हाई क्वालिटी का। ये माशाल्लाह अंडे दे रही है काली मुश्की अपनी पुरानी मादी इस मुर्गे के साथ। तो इंशाल्लाह दोस्तों इनकी ब्रीड भी लेंगे, उस मुर्गे के साथ वो वाली काली मादी लगाई है दोस्तों, इनकी भी ब्रीड लेते हैं। और कुछ मादियाँ मैं मंगवा रहा हूँ दोस्तों, दूसरे स्टार्टअप्स वगैरह पड़ी हैं, उनको भी लगाते हैं। अभी ब्रीड वगैरह इनकी लेते हैं। चीनी मादी भी माशाल्लाह अंडे वगैरह दे रही है। दुआ करें कि इनकी एक अच्छी ब्रीड हमारे पास आ जाए, ताकि आप दोस्तों तक हम आगे शेयर कर सकें ब्रीड। यहाँ पर हीरा माशाल्लाह, ये चेक करेंगे जी दोस्तों। अभी इनको पानी वगैरह पिलाते हैं, खाना खुराक पानी जो है ना इनकी देखनी पड़ रही है। तो खुराक पानी डाल के इनको जाते हैं, फिर घर की तरफ अफ्तारी वगैरह करते हैं इंशाल्लाह ताला। इस फ्राइडे को जो है ना कुछ परिंदे सेल करेंगे और कुछ और न्यू जो है ना लेके आएंगे हम अपने फार्म पे। ये चेक करें नहीं माशाल्लाह, मेरा फेवरेट परिंदा है दोस्तों माशाल्लाह। बड़े मोरे में 3100 ग्राम का मुर्गा है माशाल्लाह, और हाई क्वालिटी मजबूत जोड़ है माशाल्लाह इस मुर्गे की। ये चेक करें नलियाँ इसकी 3 खाली वाली नलियाँ, ये चेक करें चुटकी पे लगा हुआ फुल मस्ती में है माशाल्लाह परिंदा जी दोस्तों। ये परिंदा है, अभी इसको बाहर छोड़ा था कुछ देर के लिए। ये इसकी नलियाँ चेक करें माशाल्लाह, किले काटी हुई हैं इसकी चौरस नलियाँ। ये भी पार वगैरह अपने निकाल रहे हैं, फिर इसको भी सेल आउट करेंगे। दम वगैरह निकाल रहे हैं, चेक करें। ये पट्ठा माशाल्लाह बाहर निकाला हुआ है, ये भी घूम रहे हैं माशाल्लाह। अभी एक एक करके निकालते हैं परिंदों को, थोड़ा बाहर थोड़ा घूम फिर ले, ठीक है। इनको तो निकाला था बाहर, इसको भी, इनको भी। ये मुर्गा रह गया और ये पेड़ रह गए, और पट्ठे को भी बाहर निकाला है, इस मुर्गे को भी निकाला है। अभी निकालते हैं उनको, फिर आपको दिखाते हैं। अभी निकालते हैं इसको दोस्तों, इस पेड़ को। चेक करें जी मुर्गा, दुम चेक करें जी, सिर्फ दुम का ही कोई मोल नहीं है दोस्तों। खुली दुम में माशाल्लाह प्योर मियाँ वालिया। और दोस्तों इस मुर्गे के इतने मजबूत जोड़ हैं कि बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, और मादी के भी जोड़ माशाल्लाह बहुत ही हाई क्वालिटी के। चेक करें जी मुर्गे की मस्ती, चेक करें। ये चेक करें, ये देखें, ये माशाल्लाह मुर्गी और मुर्गा। ये चेक करें, ये दोस्तों जिस भाई से पहले आया है ना,
उसने इसकी कुरीद सही तरीके से नहीं करवाई इस मुर्गे की ना, मतलब साफ़ कुरीज नहीं आई फ्रेश। तो अब इंशाल्लाह एक दफ़ा हम इसको अपने फार्म पे जो है ना कुरीज करवाएंगे इस परिंदे को, फिर इंशाल्लाह ताला जो है ना बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट निकलेगा। ये दूसरे मुर्गे के पास जा रहे हैं, इसको उठाते हैं। ओहो, फुल मस्ती, फुल एक्टिव माशाल्लाह। जी दोस्तों, ये हीरा ब्रीडर अपना बाहर निकाला है थोड़ी देर के लिए। ये चीनी वादी के साथ लगा हुआ है, इनके माशाल्लाह अंडे आ रहे हैं हमारे पास, तो इनकी ब्रीड भी आपको दिखाएंगे दोस्तों इंशाल्लाह। दोस्तों इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।